हेलो गाइस, आज मैं बता रहा हूँ आप लोग को कैसे बनाते हैं बोट। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। और आज मैं हिंदी बोल रहा हूँ। पहले आप लोग को एक प्लेन पेपर चाहिए, ब्लू कलर का, वरना कोई भी कलर का। फिर उसको फोल्ड कर दीजिए। फिर जो ये है उसको भी फोल्ड कर दीजिएगा। ऐसे स्क्वायर बन गया। फिर ये इसको इधर करेगा और इसको इधर, और आप लोग और इसको इधर करेगा। इधर से ट्रायंगल बन गया और इधर से ट्रायंगल नहीं बना। जब हम लोग ऐसे कर देंगे तब तो बन गया ट्रायंगल। फिर पीछे से क्या करना है, और चाहिए ये फटा हुआ है, सॉरी। बस इसको फोल्ड कीजिए। ठीक है, फोल्ड हो गया ना। और ठीक के लिए इसको ऐसे कीजिए और इसको ऐसे कीजिए और इसको ऐसे कीजिए। तब बन गया सुपर ट्रायंगल। अब बनेगी कैप बोलते कैप। ये देखो कैप, ला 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 ला। सांता क्लॉज की भी कैप बन गई ऐसे। ब्लैक होल। फिर इसको ऐसे कर दो, रेक्टेंगल बन गई। फिर इसको ऐसा करो, ऐसे करके पीछे से आपको देखा, तभी मैं पीछे से लिख जाइए ऐसे। जैसे ये इधर है, इसको फोल्ड कर दीजिए। डायमंड शेप और इसको इधर से फोल्ड कर दीजिए। ये इसको इधर से तो जाइए, आपको बता दिया, ठीक से फोल्ड नहीं हो रहा, कर देता हूँ ठीक से फोल्ड। बन गई हम लोग की। फिर से कैप बनाना पड़ेगा। खोलो, ये दिख रहा है। फिर आप लोग इसको फिर से ऐसे, और वही सेम बाल वही कीजिए। ये जो था इसको इधर कर दीजिए, और जो पीछे वाला था उसको भी इधर कर दीजिए। बन गया ट्रायंगल फिर से। अब फिर से कैप बनेगी। कब तक कैप बनेगी? 3 बार बन गई है। फिर जो कैप बनेगी फिर से वैसे उसको कर दो। और अब वाला मेन टाइम, टा फिर इसको इधर कर। बन गई हम लोग की बोट। दिख रहा? लाइट क्यों कम हो गई? लगता है ब्लिंकिंग हो रही है लाइट। और इस वीडियो को आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। 2 बार शेयर बोल गया, अरे 3 बार बोल गया। और आप लोग को पसंद आए प्लीज़ कीजिए और डिसलाइक मत कीजिए। बाय।